हेलो फ्रेंड्स, आप लोग को शेयर करेंगे यूनिक रेसिपी। और आप लोग को शायद देखा है वीडियो का स्टार्टिंग में, तो इतना ब्यूटीफुल, इतना सॉफ्ट बिरयानी, रेस्टोरेंट स्टाइल का बिरयानी आप लोग को शेयर करेंगे। आप लोग को ज़रूर देखना और कैसे लगा ज़रूर कमेंट करना। आप लोग से रिक्वेस्ट है और आप लोग भाई को सपोर्ट करना। फास्ट पेमेंट मिलने वाला है तो मिल जाएगा आसानी से। आप लोग थोड़ा हेल्प और थोड़ा सपोर्ट चाहिए। तो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो, आप लोग को ज़रूर देख के जाना। ओके।